साइज हो रहा है, कहाँ से कटने हैं। दर्जी साइज ले रहा है। बहुत ज्यादा ऊपर क्या हुआ है? 1 2 3 चलो हाय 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 हाय। अच्छा जी, अली भाई ने फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये किट लगवाई है और उसके अलावा ये लाइट लगवाई है। अभी हमने लगाया 18 इंच का लो प्रोफाइल और ये है ब्लैक क्रोम में। ये बैक स्पॉइलर आ गया। चल वो देख, आगे कर लो यार, क्यों ट्रैफिक ब्लॉक कर रहे हो। आज की डेट में ट्रेंड हो गई, सेम मेरे वालिद साहब वाली ट्रेंड हुई है। उसके आधे घंटे बाद देखा फिर बाल आ गए। अब वो खींचने से बाल उतर भी नहीं रहे। समझो बाहर है, विग लो आ गए थे, विग नहीं कटिंग करा। समझ से बाहर है ये क्या चाहता क्या हमसे। क्यों प्यार में तू नादान बने, एक पागल का अरमान बने। अब लौट के जाना मुश्किल है, मैंने छोड़ दिया है जग सारा। इतना ना मुझसे तू प्यार बढ़ा कि मैं एक बादल आवारा। कैसे किसी का सहारा बनूं मैं बेघर बेचारा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो यार, ठीक हो? तबीयत सेहत ठीक है? राजी बाजी हो? फीलिंग फ्रेश, फीलिंग गुड? गर्मी बहुत आ गई है या मेरे मालिक, सारे बोलना आमीन। एक एक रजे फैमिली के मेंबर के घर पे कम से कम 4 एसी लगवा दे मेरे मालिक। बिल की उनको टेंशन ही ना हो मेरे मालिक, उनको पता ही ना हो बिल कितना आया। इतना माल, इतना धन, इतनी दौलत दे मेरे मालिक। बहुत गर्मी है। जो मेरे चाचू, जो मेरे ताऊ, जो मेरे भाई, जो मेरी बहनें, जो मेरी आंटियां, जो मेरी माएं बाहर धूप में काम करने जाती हैं, इनकी जान छुड़वा दे। नहीं, नौकरी ना चली जाए, इनको अपने कारोबार दे। हाँ, इनको अपने कारोबार दे। ये गाड़ियों में जाएं, एसी में बैठे, शाम को आगे एसी के ऊपर बैठ के ना, एसी में बैठ के इस तरह टांग पे टांग रखे हैं और ऐसे देखे रजे फैमिली, ऐसे व्लॉग देखे, पंखों की जान छुड़वा इनकी मेरे मालिक। बड़ी गर्मी है, बड़ी गर्मी है। अच्छा जी, ऐसा है कि एक लेटेस्ट न्यूज आप लोगों के साथ शेयर करनी है। लेटेस्ट न्यूज क्या है? इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। आप लोगों को पता है कि यार टॉप पे मेरा उस्ताद आता है, टॉप पे। आप लोगों को पता है कि YouTube ने हमारा जो चैनल है डॉक्टर रजब वाला, वो सस्पेंड कर दिया था, डिसेबल कर दिया था, क्योंकि उसको ऐसा लगा कि शायद रोबोटिक सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं। नॉर्मली इतने सब्सक्राइबर्स बगैर किसी पोस्ट के नहीं आते। लेकिन अब बेचारी YouTube को क्या पता कि रजब फैमिली जो है वो ह्यूमंस है ही नहीं है, ये एलियंस का एक ग्रुप है जो कि जहां जाता है अगले बंदे की नींद उड़ा देता है, चाहे वो YouTube हो, चाहे वो कोई ह्यूमन नेचर हो। अब हमने कोशिश की, मैंने, आमना ने, सलमान ने, हमने उनको अपील डाली, मैंने अपनी फेस रिकग्नाइजेशन करवाई कि भाई मैं हूं रजब फैमिली का रजब और मेरा ही चैनल है वो, तुम कैसे उसको सस्पेंड कर सकते हो। जब उन्होंने देखा, उन्होंने कहा ओके सॉरी माय बाप, आप हैं। उन्होंने हमारा अकाउंट रिकवर कर दिया। कल की डेट में रिकवर हुआ और कल रात को मैं उस पर लाइव आया जिम में। लेकिन इतने खास व्यूज नहीं है, थोड़े व्यूज हैं क्योंकि लोगों को पता नहीं था। ये देखो जी, ये हमने टाइप किया डॉक्टर रजब। इधर आओ जी सलमान साहब, डॉक्टर रजब टाइप करेंगे तो टॉप के ऊपर मेरी जो है वो लाइव आ जाएगी। जब आप ये इसको क्लिक करेंगे, 1,12,000 सब्सक्राइबर हमारे हो गए हैं। ये हमने कल लाइव की थी जिसके ऊपर 2.25 लाख व्यूज आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, नॉट बैड। लेकिन ठीक है, अब क्या है, 38 मिनट की लाइव है। अगर ये नहीं देखी हुई तो जाके देख लो। अब क्या है, इसके ऊपर हमारी लाइव आ गई है। आप जाके यूट्यूब पर लिखोगे डॉक्टर रजब तो हमारा चैनल टॉप पे आ जाएगा, ठीक है। उसके अलावा डिस्क्रिप्शन के अंदर सलमान ने लिंक लगा दिया है, अब जाके दबा के सब्सक्राइब करो। अब हमारा चैनल डिसेबल नहीं होगा क्योंकि उसके ऊपर हम लाइव आ गए हैं। उनको यकीन आ गया है कि हाँ भाई ये रजब का ही अकाउंट है। जाके सारे सब्सक्राइब कर लो ताकि 5-6 लाख सब्सक्राइबर हो और बेहतरीन सा हम व्लॉग उसके ऊपर अपलोड कर सकें। अंदर तो स्कॉटलैंड है, बाहर मुल्तान बना हुआ है। कोई बात नहीं, जाना तो पड़ेगा, व्लॉग तो करना पड़ेगा। अच्छा जी, पता नहीं आप लोगों को याद है या नहीं है, मैं याद करवा देता हूँ। हमने एक अदद 4-5 दिन पहले गाड़ी ली थी, एलेंट्रा हाइब्रिड, रिमेंबर और नॉट। 1 करोड़ रुपया लाया सीगा, तुम याद ही नहीं है, ठीक है। हमने गाड़ी लेते ही शोरूम भेज दी थी क्योंकि उसको मैंने थोड़ा सा जरा मॉम डैड मॉडिफाई करवाना था। आई थिंक आज हमारी गाड़ी जो है वो रेडी हो चुकी है। शोरूम जाएंगे, अपनी गाड़ी पिक करेंगे। उसके अलावा मेरे दोस्त हैं वो दुबई में 5 होटल में चिल कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। नहीं, मैं जेलस नहीं हूँ, अल्लाह पाक उनको खुश रखे यार, अपनी पार्टी करें। लेकिन मेरे मालिक जिथे एनिया मिलियन दुआवां रजब फैमिली से मनियां, एक दुआ मेरी भी सुन ला, मेरा नाम PCL चुकड़ा दे। दिस इज लाइफ।
आज से 3 साल पहले 4 साल पहले जब मैं फर्स्ट टाइम दुबई गया, नहीं 2019 में, जब मैं 7 साल पहले दुबई गया था 2019 में अपनी बर्थडे करने, उस टाइम पे लिमिटेड सा बजट था, 3000 दिरहम या 2000 दिरहम था, और उसके अंदर ही सारी मैंने अपनी बर्थडे सेलिब्रेट की, बुर्ज खलीफा के सामने बैठ के, सारा जो भी टिटो पार्टी में और मेरा दोस्त थे। तो उस टाइम में ना पैसों का सोचना पड़ता था, इकोनॉमी क्लास में सफर किया। अभी ऐसा टाइम है कि ना पैसे का सोचना है, ना इकोनॉमी की टेंशन, ना बिजनेस की टेंशन, ना खर्चे की टेंशन। 2 छोड़ के 2 लाख दिरहम भी लग जाएगा, फिर भी फिक्र नहीं है। लेकिन देख लो अल्लाह के काम कि ट्रैवल नहीं कर सकता है, सारा कुछ होने के बावजूद, हर कंट्री का वीजा होने के बावजूद ट्रैवल नहीं कर सकता, रहना पाकिस्तान चाहिए। लेकिन इंशाल्लाह कोई बात नहीं, कभी ना कभी तो खुलेगा ना। अच्छा, गाड़ी लेनी है, ज्यादा देर हम घर रुकेंगे नहीं, सिर्फ अपना नाश्ता भी करना है, शूज चेंज करने हैं और निकलते हैं। चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कर रही है? चेक करो भाईजान, चेक करो, डेक्स्टर का कूलर चल रहा है। मुझे साहब यार नाश्ता गाड़ी में रख दे, गाड़ी में रख दे नाश्ता, अबे गाड़ी में रख दे। मम्मा जी क्यों परेशान यार, कूलर बंद करिए 2 मिनट, मम्मा की आवाज नहीं आ रही। गुजर साहब क्या हाल आपका, ठीक है यार? गुजर 3 छुट्टियों के बाद आया है। हमारी भतीजी की तबीयत कैसी है अब? बेहतर है, अल्लाह का शुक्र है। कौन सा हॉस्पिटल गया था? हैं? वहाँ पर फोन कर दिया था MS साहब को, तो उन्होंने पूरा ओके किया काम, पूरा प्रोटोकॉल भी लिया। हाय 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 गुजर प्रोटोकॉल जी। मैंने उनसे यार बंद कर कूलर 1 मिनट है, मेरी बात हुई थी जो जनरल हॉस्पिटल के MS है ना, उनसे मेरी बात हुई थी। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि मेरा बड़ा भाई है, मेरा गार्ड शार्ड नहीं है, उसकी बेटी है, मतलब मेरी भतीजी है, गड्डी चल रही है, की चल रही है, क्या चल ते बंद कर रहे यार, मैं कहूँ आवाज कैसे खराब हो रही है, हद हो गई है। अच्छा, मैंने उनसे कहा था आई होप कि हर चीज ओके हो गई होगी, ठीक है? हुण की मतलब निजाम की है, बेहतर है पहले तबीयत बहुत बेहतर हो गई भाई, उसका अखा भी खराब हो गया सर, 60 लगा ना, आंखें भी खराब हो गई। चलो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मम्मा जी आप इधर क्यों? अच्छा मैं सोच पे आवा, कूलर चल रहा है कि पक्खा चल रहा है कि गड्डी चल रही है, गड्डी कैसे चलाई उधर पहले ही? सूट पहन रहे थे, मैं कहा बहुत गर्मी ना बैठे। ओ माय यस, बड़ा महंगा तेल है। गर्मी च ना बैठे, वो ना ਉਹਦਾ ਕੁੱਤਾ ਬੈਠੇ, ਨਾ ਉਹਦਾ ਕੂਲਰ ਬੰਦ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਿਆਪਾ ਸਾਰਾ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਜੋਗਾ। ਉਹ ਕਾਲੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ ਨੇ ਲਾ ਕੂਲਰ ਸਾਈ ਰਾਤ ਸਾਈ दिन बंद करना। ਉਹ ਭਾਈ ਵੀ अपने पैसे अपने को रख, मैं नहीं खर्चना, जा अपना खर्चा खुद कर जा। मैंने अगर लोगों को बता दिया ना महीने का खर्चा कितना लेते हो, खुदा के साथ लोगों ने कमेंटों के अंदर आपको जुड़ जाना कि माँ जी ऐसे ना करो, शुक्र अल्लाह का अदा करो। हाँ जी, क्या ਹੁਣ ਕੀਮਾ ਭਾਈਆਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਵਾਲਾ ਨੂੰ ਤੂੰ ਕੀਮਾ ਖਵਾਉਣਾ, ਤੂੰ ਚੰਗਾ ਬੰਦਾ ਭਾਈ, ਤੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਚੱਲਣਾ ਭਾਈ। ਉਹ ਬੈਠਾ ਦੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪ ਸਾ ਕੂਲਰ ਲਾ ਕੇ, ਉਹ ਕਮੇਟੀ ਬਾਹਰ ਕਰਵਾ के, तो खेलता बाहर वो स्टूल पास बाहर करवा के लाओ। तो स्टूल पास अब इसकी जिम्मेदारी है ना खाना। मेरे सामने मेरी बात सुन ले, जब खाना खाना है उसके फौरन बाद आपने इसको 15 मिनट बाद बाहर ले जाना है और इसको वॉक करवानी जब तक स्टूल पास करना ले। ये आदत आपने अभी लगानी है इसको करके आके फिर कीता, तो एक आधा बंदे का एक्स्ट्रा हो ही जाता है। इसमें क्या एक्स्ट्रा आ जाता है, एक्स्ट्रा आ ही जाता है एक आधा। एक चपेट रख के ते माजी अंदर जेड़ा चपेट मारेगा उन्हें चपेड़ा पैणगी, समझ लगी है ना? हैं मैं मारूंगी ये ये गन को ना। आप ऐसे इधर खड़े, आप इधर खड़े क्यों? हम तोरा चाहता मैं दिल डुक डुक मम्मा मैंने पता भी, मम्मा कूलर से सिर तक खलोती है कि हम चली जा रहे हैं। चलो एक बात सुन लो, आप मेरी बात सुन लो, आप हैं जो मेरा कमर ठंडा हो जाए ना पक्के दे, मैं एसी बंद कर देनी कुत्तिया। तो इसे कहते हैं ना ज़िंदगी गरीब। कुत्ता किड्डा हाय हाय, कुत्ता मेरी जान नु खाया साईदा सारा दिन कूलर चला, मैं तो अपना एसी बंद कर देनी 2-4 घंटे बाद। आपको पता है अभी आपने इसका जो रॉयल कैनन का पैकेट है वो मंगवाना है, 48,000 का पैकेट आना जो आपने मंगवाना इसका मैं फूड। घर छड़ के चल जाना, तू कुत्ता ऐसा मैं क्या कुत्ता मेरे पास। और 1 मिनट है। अच्छा चलो मेरी बात सुनो, गर्मियाँ एसी चलना ना, कूलर चलना ना, आपके सारे घर का बिल गर्मियाँ आपके खर्चे के अलावा मैं दूँ, ओके? पक्का प्रॉमिस कर, पक्का प्रॉमिस। चलो बात प्रॉमिस। प्रॉमिस मैं झूठ नहीं बोल रहा। लाख आए, 1.5 आए, 2 आए, आप लोग एसी चला यार, ऐसी अल्लाह दी कसमें माई है एसी नहीं चलाती। नहीं बिल बड़ा आएगा। मैं कहा एसी, अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहेब क्या हाल है? मैं कह रहा एसी चला, आप एसी चलाया करें, आप फिक्र ना करें। फिर पंजाबी मां है ना, जो जिन्ना मर्जी रुपया वड़ जावे। पता इतना पैसा कराची जाकर मैं तो उत्थे और ही बोला ते मैं एदा की करा। बात खत्म हो गई है, बात को लंबी नहीं करते। आप उसका एनी कूलर चलाते हैं भाईजान, इसका कूलर बंद नहीं करना, अपने एसी बंद नहीं करना, ठीक है? इसका आप तो वीआईपी का तो कूलर बंद नहीं ना कर सकते। नहीं, आप लोग वीआईपी हैं, आप आपके बाद कोई और, नहीं करता। आपके बाद कोई और वीआईपी है। आप मेरी बात सुनिए, आपका एसी, मेरा एसी, ये वाला कूलर, ऊपर लड़कों का कूलर, ये चलता रहना चाहिए, ठीक है? गर्मियों के जो 4 महीने हैं ना, बिल मैं दे दूंगा आपके खर्चे के अलावा, ओके? थैंक यू वेरी मच। चलो अंदर चले जाओ, ऐसे पहले कूलर छड़ जाए वाला भी उन नजर ना ला देना, अंदर चले जाओ, जाओ, ताड़ी मेहरबानी, जाओ। अच्छा कीमा चावल। अच्छा जी, खाने के अंदर जो है ना वो डेक्स्टर के चेंज आ गया है। सुबह टाइम डॉग फूड खाएगा, ठीक है, 2 बुके, और दोपहर को खाएगा उबले हुए चावल और साथ बॉइल्ड कीमा विदाउट एनी मसाला, और रात को खाएगा फिर डॉग फूड, ठीक है? हाँ, दोपहर के खाने के बाद लस्सी, कच्ची लस्सी लाजिम, ठीक है? ओके, अल्लाह हाफिज़, बिस्मिल्लाह। हाँ जी, अब क्या हुआ? ओह यस, थैंक यू। ये फालसे का जूस
अच्छा जी, अब गर्मियां फालसे का जूस चलेगा, साथ आगे हमारे 4 सैंडविच। देख लै डेक्स्टर दूसरी ही खाना खान लगा है। डेक्स्टर का मेरा मालिक पहले ही खान लगा। ये तो है क्या बात, भेज गुजर जल्दी कर, हरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहम अजमईन। चार भी नाश्ता कर रहे हैं, बॉडी क्या बनेगी यार। शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता कर लिया, जान आ गई है आपके भाई के अंदर, ताकत आ गई है। व्लॉग का इंट्रो कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। सॉरी गुजर साहब, सॉरी समटाइम गलती हो जाती है यार। मैं ना शैली की गली में मुड़ गया था, मुझे याद ही नहीं था मेरे दोस्त यहाँ पर नहीं है। ठोकर जा रहा था मैं शैजी को, डोगर को, हैदर को पिक करने। फिर गुजर कहता भाई किधर चले हो, मैं शैजी हल कहता भाई वो तो है ही नहीं। फिर मैं मुड़ गया, अब मैं जा रहा हूँ शोरूम। कोई बात नहीं, मेरे 2 दोस्त यहाँ पर हैं, 3 नहीं है लेकिन 2 हैं, 2 नहीं 3 ही है, हाँ 3 है, तीनों से मिलवाता हूँ आपको। जाएंगे पहले शोरूम, जाके अपनी एलेंट्रा हाइब्रिड चेक कराएंगे आपको कैसी रेडी हुई है, उसको लेके आएंगे। उसके बाद जाएंगे मूसा की तरफ। एक शैतानी दिमाग में ना आइडिया आया। बाकी उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे, तबीयत सेहत ठीक होगी। मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे अंकल, मेरे आंटियां, मेरे भांजे, मेरे भतीजे सब खैरियत से होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखा करें। आपके रजब को, अपनी रजब फैमिली बहुत अजीज है, खुश रहे, आबाद रहे, जहां भी रहे, अपने माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ, यारों दोस्तों के साथ। मेरा मालिक आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे और उसको हंडाना बसाना भी नसीब करे। ओए की कर रहे हैं इधर दो, तुम बड़ा क्या डोमेस्टिक जो है ना व्लॉग कर रहे हो, यहाँ पे लाओ, हम लोग जो है ना इंटरनेशनल जो है व्लॉग करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सबको, गुड मॉर्निंग भाई, क्या हाल चाल है सबका। छोड़ो यार क्या हाल हो जाए, वही लाहौर, वही जो ना रजब, आप लोग जो ना यार देख रहे हो क्या डोमेस्टिक, आप लोग वो देख रहे हो, ये चेक करो इंटरनेशनल व्लॉग आप लोग जरा यार देखो, इतना मजे का व्यू है। हाय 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 हाय, बिल्डिंग ही बिल्डिंग का क्या समा है यहाँ पे, वाह भाईजान वाह। क्या हाल है सबका, ठीक ठाक है। जैसा कि आप लोग को पता है कि वी आर इन दुबई एक्चुअली, और हम लोग अपने काम के लिए आए हुए थे, और हमें जो नज़र आ रहा है कि हमारा काम यहाँ पे बहुत लंबा होने वाला है, तो इसलिए शायद हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा लॉन्ग स्टे करें। अभी कुछ उसका जो है ना कंफर्म नहीं है, लेकिन मे बी चांसेस है कि हमारा यहाँ पे लॉन्ग स्टे हो जाए। सीन कुछ ऐसा है कि भाई जी उठा हुआ मैं सुबह से, ठीक है जी, मेरे दोनों बड़े भाई जो है अभी वो सो रहे हैं, जाके पहले उन दोनों को जो है ना उठाते हैं, क्योंकि नाश्ते का टाइम हो गया यार। नाश्ता अभी रात के बाद से ना मुझे अभी तक पेट में जो गया नहीं, तो इसलिए अभी वो ताकत नहीं आ रही, वो जो ना मुझे वो एक आप कह रहे हो ना कि वो करंट नहीं आ रहा मुझे। जब तक कुछ अंदर मेरे जो खाने के लिए कुछ जाएगा नहीं, तब तक जो ना मुझे वो मज़ा नहीं आएगा। इसलिए हम चलते हैं, सबसे पहले जाके अपने दोनों भाइयों को जो है ना जगाते हैं, ताकि आज का दिन हम स्टार्ट करें कि बाहर जाएँ, घूमे फिरें। और आज मैंने एक चीज़ भी जो है करनी है, क्योंकि वो मैं आप लोगों को जो है ना अभी वो मैं टेल करता हूँ नाश्ते के टाइम पे कि वो मैंने क्या सोचा यहाँ पे जो करवाने के लिए। सबसे पहले हम चलते हैं, जाके हैदर को उठाते हैं, डोगो साहब को जो उठाते हैं, और फिर नहाते हैं धोते हैं। चॉइस साहब को मैंने फ़ोन कर दिया है, वो आ रहे हैं, और फिर नाश्ते के लिए चलते हैं। और उधर पहले जाके ना हम इन दोनों भाइयों को ज़रा हम उठाएं। चलो भाई आ जाओ, इसको बंद करो ताकि बाहर से गर्मी ना आए, क्योंकि गर्मी बाहर बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले जाके हम लाइटें ऑन करते हैं। चलो तो ये जो है ना आजकल की इलेक्ट्रिक की जो सारी हुई है ऑन नहीं हुई, ऑन क्यों नहीं हो रही? ये रूम लाइट, बाकी और कहाँ से होगी? ये भी लाइट ऑन कर दो। ये क्या हुआ, ऑफ हो गई ये? अच्छा, डुगर को बाद में मैं जो उठाऊंगा, हैदर को पहले जो उठा लेता हूँ भाई जी। हेलो हेलो हेलो, गुड मॉर्निंग बेबी, गुड मॉर्निंग। हेलो गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग मेरा भाई, मेरा प्यारा, वाओ। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। उठ जाओ यार, कितना सोना है हैदर मियाँ तुमने? टाइम देखो यार, क्या टाइम हो रहा है यार। क्या है उठो, कोई तुम्हें भूख शुक नहीं, क्या नाश्ता वाश्ता नहीं क्या करना तुमने? उठ जाओ, आओ इधर, इसको इधर उठाएं। ये कल रात का जो है सोया हुआ है,
और अभी तक जो है ना उठा ही नहीं है, सोई जा रहा है। आज जरा उठाएं इसको, उठो। किसे उठाएं? क्या करें? इसको, इस लाश को जो है ना उठाएं। उसको उठो, चलो उठो ना यार, उठो भाई, और उठो यार। देखो हम दुबई आए हैं, वहाँ पे सारे वो रजब फैमिली डोमेस्टिक जो है ना व्लॉग देख के बहुत बोर हो रही है। और जरा हम उनको इंटरनेशनल रजब व्लॉग दिखाएं, बाहर शेख जायद रोड दिखाएं, बाहर जी वैगन दिखाएं, बाहर और जरा मजे की चीजें दिखाएं। आ जाओ ना, उठो फिर, उठ जाओ जान। इसको उठाओ ना, पहले आओ, आ जाओ इधर आओ, उठ जा ना यार, इतना लंबा ना करो हैदर मियां, क्या तुम कर रहे हो यार? तुम उठो, आओ फटाफट करो, जल्दी उठो, आ जाओ यार, उठ जाओ ना। तो उठ जाता है, क्या हो गया? जल्दी करो। हाँ करना जल्दी करके, हैं? डांस करना। नहीं, जो तुम पहले करने लगे थे ना, तुम छोड़ दो वो। आओ इधर आओ, इसको इधर उठाओ, अपने वे से इधर उठाओ, जैसे बट साहब जो है ना उठाता होता है, और जैसे हम लोग जो है ना इसको उठाते होते हैं, उस तरह ही ये उठाओ। आजो उठाओ इसको, उठाओ जरा, उठाओ। मैं सामने से इसका रिएक्शन लूँ, जरा रिएक्शन लूँ इसका। उठा 3, 2, 1। उठ जा डोगरा, गुड मॉर्निंग इन दुबई, गुड मॉर्निंग। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग यार ये क्या तरीका आप लोगों का यार? उत्थे रजब नहीं साह लैन दिंदा, इत्थे तुसी भी नहीं पागल जे तुसी यार। शायद ये क्या तरीका है इधर उठाने का यार? चलो काम है, मेरे सामने कॉफी लेके जा, फ्रेंच टोस्ट लेके आ, कोई ब्रेकफास्ट लेके आ, तू मुझे गर्मियों फड़ के उठा रहे हैं। मैं मुजरम हाँ यार। इतने प्यार तू की ये सौरे वाले फील जे लेने चाह रहे हैं यार मैं दुबई नहीं लेके आया आपको, हैं? दुबई नहीं लेके आया आपको। कौन इससे नहीं, मैं तानू किसी अमीर जगह ते लेके नहीं आता। गरीबो ऐसा नहीं, मैं तानू किसी अमीर जगह ते ताड़े में वीजे कैंसिल कराना। और तू है कि तू है, तू लेके आया सानू इत्थे। अच्छे खावी भी मान दो इतने प्यार से यार, गुड मॉर्निंग किया देख लो अब ये। और आगे से तूने कैसे अपने घर में यार। मेरे भाई हो यार। यार नहीं यार, छोड़ दो, हमारा इधर कोई ये बड़ा भाई नहीं है, और जो है वो मुझे मार रहा है यार। देखो यार, शरीर तो मेरा भाई है, तुझे मैं मार सकता हूँ यार, ऐसी बात तो फिर यही क्यों तुम मुझे कर रहे हो? कुछ नहीं होता यार, तू भाई है। अब देख ला यार, मेरे कपड़े इस्त्री करो, लुधियो पठियो। तेरी ऐसे ही कपड़े तेरे मैं इस्त्री जाना करा। बड़े भाई क्या इधर उठाओगे? बड़े भाई क्या उठाओगे? ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਹੋਏਗਾ। ਓਏ होटल की कोई शहर टूट जानी। ਓਏ लॉस ना करनी, बड़ा महंगा होना है ये पाकिस्तानी है बेटे। आहो ओए 50,000 दे के तू आहो हो जाएगा। ओए बैन होएगा फिर होटल के अंदर। नहीं होएगा, पैसे देंगे जरम चौका। ओके ठीक है, अच्छा तो फिर कमोज रहने दो सानू। आहो यार, उठ जाओ यार, तुम लोग क्या भूख नहीं वो जे लग रही भाई? नाश्ता नहीं कोई इधर करना, बोलो है? करो ऑर्डर, क्या खाना है? नहीं ऑर्डर नहीं करो, चॉइस साहब को मैंने फोन कर दिया, वो चॉइस साहब यार आ हर रहे काम हैं। चोरी साहब ने तरह करना है, उनको अपना भी जिंदगी गुजारने दे। ਅਸੀਂ ਆਪ ਖਾਣਾ ਖਾ ਸਕਨੇ, ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰ ਸਕਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? तुम शर्म करो कि वो बड़े भाई हैं, उनको पता कि मेरे छोटे भाई आए हुए हैं। जो हमें बड़ा भैया साथ आया है उसको कोई नहीं ख्याल किया, दो छोटे भाई हैं जो यहाँ पे, उसको जो ज्यादा है ना वो ख्याल है। वो ज्यादा बड़ा है ना, उसका क्या लो, उसको कह रहा कि मैं नहीं बड़ा सकता। है ना, वो नाटक करवाएगा। चलो आओ ना, उठो पे जल्दी से भैया, जरा तैयार हो जाओ, नहा लो, चॉइस अब आ रहे हैं, फिर हम चलते हैं, जाके नाश्ता करते हैं। और एक मैंने आज है ना काम भी यार करना है, वो काम आप लोग मैं अपना गाड़ी में जो ना वो बैठ के मैं टहला जो क्या काम है ना, काम है। पूछ ले, तेरे को पैसे दारे मांगने। चलो क्या अजीब यार, हर टाइम जो ना उधारे पैसे अजीब बेवकूफी हो गया। ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹੈਦਰ ਸਾਹਿਬ? ਹੋਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੱਸੋ? चलो तई तो मैंने करके देखिए, मैं कह रहा केड़ा काम में होने वाला है, क्या करे। अच्छा हैदर भी नाल ये शुरू हो गया है, कोई मसला नहीं पुत्र। अच्छा किंग है फिर, है किंग है। चलो उठो, उठ जाओ भैया, हम लोग जरा नहा धो फ्रेश वेज हो जाए, चॉइस से बातें फिर आप लोग को मिलते हैं। ओके जी, नहा धो लिया, कपड़े शपड़े पहन लिए, बिल्कुल नोने मोने जना बन गए। आज हमारे साथ एक जना मॉडल भी आया हुआ है, मैं कहता हूँ आज नई पैंट शर्ट, नए बूट पहन के, नई कैप पहन के आया है वो बंदा। हैदर साहब पहले आप आओ, जरा अपनी आज की जरा लुक चेक करवाएं, क्योंकि हम जब भी जो है ना इंटरनेशनल जब टूर्स पे आते हैं तब हम लोग जो है ना अपनी अपनी लुक्स चेक करवाते होते हैं। मैंने पहनी हुई है आज शलवार कमीज, और हैदर साहब पहले आप आए। आइए माशाल्लाह, वेरी नाइस वेरी नाइस। हैं ਕੀ ਲੋਕ कंगा नहीं मारा कंगा भी नहीं जवाया। हाँ, अब आप लोग को मैं मान जोगो साहब की लुक चेक करवाता हूँ। जरा है सर, आप जरा हटें आगे से प्लीज,
ए ये आया मैं इधरों काला हूं। ओहो इथों तो बहुता काला आ रहे अल्लाह दी कसम इधरों वेख सेम सेम यार खैर हाय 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 क्या बात है डोगर साहब ने न्यू शर्ट ओए शादी हाँ। वैसे मैंने शर्ट पा के मुझे कुछ और ही फील आ रहा है ऊंची ऊंची बैगी बैगी। बेटा जो आप पहले की शर्ट पहनते हैं ना वो तो बिल्कुल आपकी जो है तुन्नी भी होती है नदीम की तरह आप जब वो वाली शर्टें आप जब पहनते हैं ये आपको फिर ठीक लग रही चले है आपको डिनर तो कराऊं मैं हैं हेलो सुबह के टाइम वो कह रहा भाई मेरी गल सुनो आप उठे ही 4 बजे शाम दे तो अपना की होना है डिनर ही होना है क्या है बस जो है सही रहा चलो आओ चॉइस साहब बाहर नीचे जो है ना वो वेट करें ऐसे पहले कि वो हमें यहाँ पे छोड़ के जो है चले जाए आओ यार बड़े भाई हैं चॉइस साहब देख लो कह रहा करन दे चला चला आ जाओ भाई चलते हैं चॉइस साहब वेट करें जाके हम करते हैं नाश्ता और चॉइस साहब से भी मिलते हैं चल भाई चल भाई अस्सलाम वालेकुम चॉइस साहब सॉरी फॉर बीइंग लेट क्या हाल है ठीक ठाक है कोई नई बात ये भी सही कह रहे हैं आप वैसे आज मैं इसको बंद करूं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद लो भाई जी हम लोग जना होटल से अपना निकल पड़े हैं चॉइस साहब भूख बहुत ज्यादा ज्यादा करी है खुदा की कसम कल रात के बाद कुछ भी नहीं खाना अंदर गया सीरियसली मैंने कौन सा खाया नहीं खाया आपने भी क्यों इंतजार किया दोनों ये देखो ना ये प्यार होता है और एक ये है हमारा भाई जो कि हमारा ख्याल ही नहीं वो करता उल्टा जो ना हमें अपने काम जो कह रहा होता है कि मेरे कपड़े इसलिए कर दो नहीं उसके काम बड़ा ये भाई नहीं पता कि बड़े भाई अब ये नहीं कह रहा बड़ा भाई भी है और कह रहा है काम हमें कहता है अच्छा बड़े भाई का तो काम है काम देखिए कहना ये ਹੁੰਦਾ ਹੀ अदब दी मंजर ही बेटा ਉਹਨੇ ਤੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਸੀ ਕੀਤੇ और मैं तेरे कपड़े इससे कीते चोई साहब आज जिंदगी में पहली बारी जिंदगी में आज ਸਲਵਾਰ ਕਮੀਜ਼ डोगर यू आर अ गुड बॉय जोकर साहब आई लव यू फॉर अपने दिस भी किया और शादी के भी किया क्या कह रहे हैं आप आओ ना यार हाँ ना वही तो बता रहे ये हैं, सूट शादी आहो जोकर साहब आई लव यार यू मैं नौकर हूँ आप दोनों का छोटे भाई हो आप मेरे आप जो कहोगे मैं नहीं आप नौकर नहीं हो आप हमारे बड़े भाई हो जी जी आप जो है ना भाई हैं हाँ आज वो असल में चेंज हुआ हुआ ना क्योंकि उसने कोई ना कोई उसको अब जब वो काम अड़ जाना इसलिए अब वो जो चेंज हो गया तू हाथमता ही नहीं तेरना कम पै जाना बेटा तेरना की कम पैना मेरे पहले वाला शादी हो अच्छा तेरना ज्यादा ज्यादा ही कम पैना शायद या टिश्यू फड़ा दे हाँ शायद रोटी बना दे रोटी फड़ा दे बस लेकिन मैं नहीं करने अच्छा खैर पकड़ानी नहीं रोटी आहो नहीं रोटी फड़ा टिश्यू करने। फड़ा देगा अच्छा चॉइस मेरी बात सुने नाश्ता तो हम लोग जो है ना कर लेंगे मेरा एक छोटा सा जो है ना वो मसला है जो कि आपने वो हल करवाना है क्योंकि हम इतनी जो है ना टेक्नोलॉजी वाले जो है मुल्क में आए हुए हैं जहाँ पे हर चीज़ की हाई टेक क्वालिटी हाई टेक जो है ना वो टेक्नोलॉजी यहाँ पे होती है अब वो मेरे मसले का हल ये है कि जो मैंने बाल लगवाए हैं ना वो ये पागल आदमी हर 2 मिनट बाद जो है ना वो खींच के जो है ना वो अपना उतार देता है और डोगर के हाँ जी ये डोगर साहब ठीक है तो वो वाला मेरा मसला आप हल करें कोई ऐसा मुझे सॉलिड कोई परमानेंट जो है ना हल लेके दें क्योंकि मैंने जो सुना कि दुबई में ये चीज़ बहुत ज़्यादा है और उसका बिल्कुल टॉप क्वालिटी जो है ना वो यहाँ पे भाई मिलती है तो अब आपने मेरा ये वाला काम करवाना है पहले हमें आप करवाएं नाश्ता और फिर ये वाला कहीं मुझे डिजाइन लेके ताकि मैं अपना ये वाला मसला हल करवा सकूँ यार बंदा है हमारे पास पता नहीं क्या क्रिएटिव लुक्स नाम है शायद अच्छा हाँ चोरी साहब ना मसला हल करवाना साड़ियां मौजां लगियां ने ये साडे काबू नहीं आंदा नहीं फिर ज्यादा आएगा काबू फिर इन्होंने डर होना है अच्छा हाँ नहीं जब वो भी अगर वो अपना इतना वो हल्की क्वालिटी का होगा तो फिर मैं क्यों वो कराऊं नहीं हल्की हल्की क्वालिटी नहीं होगी वो तो अब आपके बाल असल भी खींचो तो उतर जाते हैं हाँ ये और तो डोगर खींच रहा हो तो आहो स्पष्ट क्योंकि ये असल में सारी उम्र इसने जो है ना कबूतर पकड़े हैं पतंगे जो है ना पकड़ी हैं फुल जान से वैसे ही जो है ना ये जान से मेरे जो बाल भी जब ये पकड़ते हैं ना तो वो हाथ में जो है फिर आ जाते होते हैं बता यार मैं ऐसे करता हूँ आओ तो चॉइस साहब अच्छा मुझे एक जगह चॉइस साहब से कह रहे हैं क्या नाम है उसका क्रिएटिव लुक्स हाँ, exactly बस ठीक है बस वहाँ पे हम लोग जो चलते हैं जाके आज अपने जो है परमानेंट बालों का हल भाई करवा के आते हैं ताकि डोगर साहब अगर हाथ भी है हमारे ना तो वो उनके हाथ में आए ना ना करवा जो असल बाल है ना वही तेरी खुदा की नेमत है तेरे पास ना करवा ऐसे आर्टिफिशियल काम ना करवा यार चॉइस साहब अब आप इसको यार चुप करो यार अच्छी लुक बन जाएगी ना उसकी यार handsome दिखेगा और भाई handsome जब दिखेगा इसका शादी में। किरदार अच्छा होगा ना तो लुक इसकी खुद ब खुद अच्छी होगी नीयत साफ होगी बिल्कुल। जब इंसान की नीयत चॉइस साहब में खोट है चॉइस साहब में किरदार खोट अच्छा नहीं है नहीं इसकी बात कर रहा हूँ तो फिर क्या इसका लुक निकलेगा इधर ये मतलब कि कहना चाह रहा है कि मेरी नीयत में खोट है और मेरा जो है ना किरदार नहीं अच्छा है हाँ यही कहना चाह रहा और क्या कहना चाह रहा है
और क्या कह रहा है? खुदा की कसम ये जुड़े हुए हैं। ये दोनों ये ना सुबह से मुझे ये जुड़े हुए हैं और मुझे समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे चल क्या रहा है। यहाँ पे अगर होता ना मेरा बड़ा भाई व्हाट्सएप होता था तो वो तुम दोनों के मुंह मुझे चुप बड़ा भाई होता तो तू और जलील होता। तो स्पेशल पैच उसके लिए लगा रहा है कि यहाँ पे बाल ना खींचे कोई। नहीं, जरा लुक भी अच्छी हो जाएगी। देखो मेरा जो मेन मकसद है बाल ना, कितने हैं वो समझ लिखे है। नहीं अगर वो मैं दुबई से जो है ना करवाऊंगा तो फिर वो हाथ में नहीं आएंगे। क्यों भाई? ये बात है ना। वैसे देखे चोरी साहब जिसके नहीं, 2 ठीक है, बच्चे हैं, मैं इनको मना कर दूंगा बाद में ना। जिनके 2 बच्चे हैं, 10 साल शादी को हो गया, अब उसने लुक क्या चेंज करनी? वो कहने 10 साल तो पागल नहीं हो गया? 3 साल हुए ने। आहो ज्यादा कर रहा है बेवकूफ आदमी। दिन रात पा के दस रहे हैं। तू रहने दे भाई। अल्लाह के ये पागल हो गया यार। भाई अभी हम चलते हैं जाके चॉइस साहब के घर से जो है करते हैं नाश्ता और फिर उसके बाद चलते हैं जहाँ पे हमें चॉइस साहब लेके जाएंगे। हाय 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 6-7 महीने बाद वापस जो है ना उस घर में आया हम लोग। अपनी डाइनिंग टेबल पे आ गए। अपनी डाइनिंग टेबल पे आ गए और अपनी भाभी के हाथ का खाना खाएंगे। पहले बहुत खाया है, बिरयानियाँ खाई है, क्या क्या जो है ना खाई है, बहुत मजे का है। क्या हुआ? हाँ जी 6 महीने हो गए हैं पूरे बेटा। 6 माह बाद आए हैं। आए वापस वही वाली जगह खुला छोड़ दिए हैं। बच्चों को भी थोड़ा छोड़ दिया। देखो कैसे ये जो ना वो हमारे बिग वो भाई हैं कि अपने घर उड़ा के और जो ना वो कह रहे हैं कि यार मेरे बच्चों के लिए छोड़ देना। चॉइस साहब क्यों लेके आ रहे हो उनके लिए? क्या क्या मोहित डॉन मोहित भाई पकड़े कौन मैक्रोनी आ गई है। ये तो मजेदार काम हो गया है। ये मेरा जो है ना अपना हम शक्ल है क्योंकि बचपन में तेरी में एज में सेम बिल्कुल जो है ना मैं ऐसा होता था जर्मन। हाय हाय मैक्रोनी चिकन कढ़ाई नान सैंडविचेस भाईजान बहुत मजे की जिन्हें अपना चीजें आ गई हैं। जल्दी से जो है ना हम खाना खा लेते हैं और फिर उसके बाद अपना वो मेन काम पे यार हमें निकलना फिर। चॉइस साहब देख लो यार। नहीं रहने दे यार शादी। अच्छा तू मेरे साथ होता है और मुझे ही तुझे कह रहा है कि तू करा अच्छा तुझे लगता है। मैं कुछ और कह रहा हूँ, करा ये कहने को नहीं कह रहा। अच्छा चलो बस टाइम बहुत लगेगा ना। और खैर है यार कोई मसला नहीं। खाना बजे हम मुझे ना खा लें और फिर चलते हैं अपने मेन काम की साइड पे। भाई जी सबसे पहले बारी आती है ना इनसे पूछे यार मजा आया। एक ओके भाई खाना खा लिया पेट पूजा हो गई। अब काम दूसरे की तरफ हम जा रहे हैं जो कि है मेरे बालों वाला बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है ना वो काम है और आज वो होगा। आज मैंने एक और ही लोग जो है ना वो सामने आएगी मेरी देखना फिर है मेन मकसद ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਰਾ ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦੇਣਾ है कि आहो वो हेयर वाला है। एक क्लब वाला है हेयर क्लब नहीं हेयर स्पा वाला। ये तो मैं हमेशा खोल के यार तो गया बदमाश। चलो मैं कहाँ से आ गया भाई नो बदमाश। हाय चलें फिर आ जाएं चलते हैं। मेरी लुक चेंज होने वाली है आप लोग भी देख के हैरान हो जाओगे। चल भाई आ जा। चलो भाई। अच्छा जी चॉइस साहब हमें उस जगह पे जो ले तो आए हैं। चॉइस साहब मुझे एक बात बताएं इज दिस प्लेस ऑथेंटिक और नॉट ऑथेंटिक? क्या मतलब कि नहीं मतलब सही काम करेंगे ना पक्का काम होगा ना। देख ले लो भाई जी क्रिएटिव लोग हम लोग ज़्यादा पहुँच गए हैं। ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ हाँ ਬ੍ਰਾਂਡਡ ਕਰਦੇ ਨੇ। अच्छा नाल चीज़ का पता चला। नाल ना इतने वो देखा भी है हेयर फिक्सिंग सेंटर बस फिक्स है जरा सही करन कि जो तू हाथ पावे तेरे हाथ च मेरा सिर ही है मेरे बाल ना बस वही नहीं और नहीं ऐसे नहीं अब बेल देते होते हैं। आ जाओ भाई चलते हैं अंदर जाके जो है ना पूछते हैं भाई से कि भाई आपके पास क्या क्या क्वालिटीज़ यहाँ पे हैं। नाइस ओके भाई जो इस जो है ना क्लिनिक के जो डॉक्टर साहब थे उनसे हमने जो है ना वो चेकअप करवा लिया है। उन्होंने कहा कि आप लोग जो है ना बैठो वो ज़रा कैमरे में नहीं आते हैं। अब हम इस रूम में आ गए जहाँ पे हमारा जना होगा नहीं डॉक्टर साहब ने जना खाया अच्छे वैसे मतलब कि वो काबिल हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने खुद भी अच्छा ये भाईजान वो जो है ना रूम अपना आ गया यहाँ पे। अब मैं बैठता हूँ टोपी शोपी से उतारते हैं और फिर अपना करिकुलम स्टार्ट करते क्या हैं। कैसे करना है कुछ भाई जी मुझे यहाँ बैठना दो जी। अच्छा वो थोड़ी करते हैं हाँ वो अब तुम यहाँ से शॉर्ट जो लोगे और फिर उसके बाद हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। सबर वो चुप कर जाओ पहले क्या वो नहीं यार तुम पागल हो यार ये पागल हो गए ये क्या बताना है क्या जो होना आपका ये सारा। हाँ तो इधर ही आ रहा है चुप रहो जितना ये हाथ से लेके हाँ। फेड अरे चलो खैर हाँ फेड होगा ना वो मतलब हेयर कट होगा। अच्छा भाई अब तुम जरा कैमरा ले लो और सादा शूट करो। शाही साहब बैठ के अपनी कुर्सी ओके पे भाई हमने ये कपड़ा शपड़ा पहन लिया है। बकरा देखो आने लगा। अब हमारा ना थोड़ा सा हेयर कट होगा
हेयर कट नहीं होगा आपका, ये सारा जो है ना बाल फिक्स हो जाएंगे ऊपर। ये जो बाल पर नजर आ रहे हैं ना आप लोग क्या कर रहा है यार ये सारे बाल समाप्त हो जाने, सारे बाल इसके समाप्त होने इतने बेटा तेरे ने बाल शहीद होने ने फिर पैंपर ने सीधा होना है, पैंपर ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਧਾਗੇ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ फिर सुइयां चुभनी तेरे ओए यूं करने से बाल उतर गए। ये तेल देख कितना तेल नहीं है चॉइस है, वो कैप पहनी हुई थी, वो गीले सर पे मैंने अच्छा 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 ये है, ये हमें नहीं होता, ये तुम्हें ही होता है। ਸਿਰਫ ਰੰਗ ਦੇ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਹੀ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ नहीं दे चाहिए ਲੱਗਦਾ उतर मैं तेरे तो बहुत है ना सोना माशाल्लाह साफ, हम सफाई की बात कर रहे हैं, सोने की बात कर रहे हैं। वो सफाई चॉइस है, मैं क्या उससे तेल देख कितना निकला, तेल कान देखो, तेल नहीं है यार। क्या कान को क्या हुआ है? कान देख क्या हुआ कान? अच्छा वहां दे दे ओ भाई ये क्या उधर कुछ भी नहीं है। मेरा गलती से हाथ आ गया, मैंने साफ किया। ओए गंदगी ਦਾ बेताज बादशाह है। सिर की हर पास सिर चलो की भाई शादी यार यार करो इसका जल्दी से ना करो इसका सारा ना वो इंची टेप ना की करना है। मार्क करो इसकी सारी। कभी सिर लगा तेरी नहीं मैंने क्या बता कि मैंने क्या लो भाई अच्छा। साइन कर रहा है नहीं, साइजिंग हो रही है ना, साइज हो रहा है, कहाँ से कटने हो हैं। रही है। आहो, अभी जब बाल लग जाएंगे ना फिर तुम चेक करना। ओए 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 ओए, ये तो पूरा जैसे दर्दी साइज ले रहा है। ये नहीं वो लंबा होता है ना, ये नजर तो आता नहीं नहीं इतना अच्छा यहाँ तक पैच लगेगा इसके? भाई शलवार वाली जेब तक कोई नहीं, अच्छी बात है। शादी साहब आपकी सारी मार्किंग होगी, सारी मेजरमेंट्स होगी, इधर भी होगी। चलो जी, इसके बाद आपको दिखाते हैं फाइनल लुक शादी की। मैं ना टेंड करके कहूं मैं नहीं वाल ला रहे। इसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं शादी की फाइनल लुक। शादी की सब कुछ हो गया, एंड पे ना उसको ना थोड़ा सा ऐसे ड्रामे कर रहा है। मैंने कहा पता नहीं क्या होगा, अब ये ना दोबारा क्लिप लेने वाला है, इसमें मैं ये क्लिप ले रहा हूँ, तो ये जरा आप देखना, इसका रिएक्शन देखना क्या करके। अरे यार ना करो भाई, बहुत ज्यादा ये ना जान क्या हुआ ऊपर, क्या शादी ऊपर क्या हुआ क्या हुआ ऊपर क्या हुआ है? ऊपर लगा हुआ था और बातें कैसे निकाल रहा था? वो ऊपर जो ना वो था अपना आफ्टर शेव था। वेरी गुड यार, बहुत चमकीली टिंडा शहरी आप, ना पापा कह रहे थे बहुत चमकीली टिंडा शहरी साहब। ये सब कुछ सेंसर्ड होना है, ये सब कुछ सेंसर्ड होना, जो ये गालियां दे रहा है ना। इधर वापस कर कैमरा। क्या हो गया, पाकिस्तान के अंदर रजब है, लोगों ने रजब भी देख रहे हैं, तुम दुबई में बैठे हो तो क्या आप कैमरा में रियासत छीन लोगे? अजीब लोग हैं। अस्सलाम वालेकुम। टोटल दोनों आप मिला के 3 फीट के लग रहे हो, 1.5 फीट का एक, 1.5 फीट का एक। यकीन कर लो। अपनी कोई 6 फुट हाइट है। नहीं मेरी आप लोगों से बहुत बेहतर है। इतना ही फर्क है बस। इतने फर्क से बड़ा फर्क पड़ता है आपको, ठीक ठाक है। इतने से फर्क से बहुत फर्क पड़ता है। अच्छा मेरी बात सुनो, कभी बचपन में ऐसा फील किया हो कैसा कि आपने नंबर आ गए हो? वैसे तो आए नहीं होंगे 70%। 70%? हाँ नहीं मेरे 70। अच्छा सुनो तो सही ना, मैं 45 साल कभी नहीं। यार सुनो तो सही ना, आपके आए हो 70% और एक ऐसा दोस्त जिससे आपको बहुत प्यार हो, ओके, उसके 80% आए हो तो कैसे फील होता है? दिल करता सोच चपेड़े मारूं। इसके 70 क्यों नहीं आया, 70 से नीचे आते। हाँ इसी तरह अब कुछ लोग दुबई पहुंच गए और आप अभी तक इधर हो, कैसा फील हो? डोमेस्टिक प्लेयर डोमेस्टिक। बकवास नहीं करनी, कोई बात नहीं। आप भी तो मेरे साथ ही हो, गाड़ियां बेच रहे हो, क्या कर रहे हो? और कोई बात नहीं भाई, मैं तो कभी भी जा सकता हूँ ना, आपका प्रॉब्लम है थोड़ा। आप जा ही नहीं सकते, आप जाओ कैसे? आप जाओ। अल्लाह ताला जल्दी सरप्राइज आने वाला है इंशाल्लाह विद इन 3 to 4 days मेरा ट्रैवल खुल जाए। फिर मैंने आपको बता दिया, मैंने रुकना ही नहीं है। दिल्ली का 20-20 लाख ट्रांसफर करवाना है, इससे मैंने मुझे करीब बाहर जा लेंगे। इंशाल्लाह खुल जाएगा। माद भाई हाउ आर यू? माद में पेट निकला है, मतलब आप शादी से खुश हैं? पेट निकला है माशाल्लाह माशाल्लाह। जिम शिम भी ज्वाइन कर ले। मामू के साथ जा रही है। हाँ, मामू के साथ रेस लगाई भी आपने हैं? भाई गाड़ी मेरी हुई है कि नहीं हुई? बकवास करने की जरूरत नहीं है, मैंने मंगल का प्रॉमिस किया हुआ था। खुद आप लेट हो, खुद कभी कराची कभी ये केस मेरे पे नहीं, आप पे है भाई। मंगल से गाड़ी रेडी हुई पड़ी है। जिस दिन मेरे केस मुक गए ना, पर अल्लाह की कसम है, फिर क्या होगा? यही सब है। फिर 2 और हो जाएंगे, 2 और हो जाएंगे। फिटे मुंह आपके ऊपर। गाड़ी की तरह मेरी एक एलेंट्रा हमने खरीदी थी, लोग कहने लगे कि शायद लेके बेच दिया, कॉन्ट्रैक्ट के लिए यूज की थी। वो किधर है यार? वैसे उधर लोग जी वैगन पे ट्रैवल कर रहे हैं और आप इधर हुंडई लैंत्रा रिवील कर रहे हैं। मैंने लैंत्रा सिर्फ जो है अपने रात को फिरने टुरने के लिए, क्रूज करने के लिए लिया। मेरे पास गाड़ियां और बहुत अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास। अभी मैंने आज एलसी भी निकालना है। ठीक क्या वजह? तेरे मामू की दुखती रह गई है। लाहौर की सड़कों पे क्रूज करने वाले
अच्छा लगे हो। अच्छा जी गाड़ी हमारी रेडी हो गई है, जाके देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। आओ मेरे दोस्त आओ। देखो एक बात कहूंगा, क्या? दुबई में ये चीज नहीं मिलनी थी आपको जो लोकल मिल रही है। जरा मैं कैमरा घुमाऊंगा उधर दिखाई। अच्छा अब हेलो करना है ऊंची आवाज में। और मैं एलेंट्रा रिवील करने लगा, लैम्बोर्गिनी रिवील नहीं करने लगा। आजो आजो आजो। हाँ जी, और ट्रैफिक छाड़ दो। एक मिनट जान आ रहा हूँ, एक मिनट आ रहा हूँ, आगे जो आ रहा हूँ। ओए की होया ओए, आ रहे हैं सबर करो। ओए इधर मैंने आपके व्लॉग देखे हैं। ओए अच्छा एक मिनट सबर तो कर। हाय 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 हाय। अच्छा जी अली भाई ने फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये किट लगवाई है, जाना क्या हो? हाँ जी हाँ जी, ये किट लगवाई है, ये बॉडी किट लगाई है, इसकी बड़ी मुश्किल से मिली है, शॉर्टिंग हुई थी। हाँ। और उसके अलावा ये लाइट लगवाई है, एन लाइन जैसी लाइट लगाई है जो सोनाटा एन लाइन में है। ये मैं प्लीज इसको रिमूव कर। यस प्लीज, अगर रखनी है तो कर दो, नहीं तो अच्छा चलो रखनी है ठीक है। हाँ रखनी है। नहीं 8 घंटे जंगीर तुमको पहली गाल ही बोल अगर 24 घंटे में फुल वापस गाड़ी से। नहीं नहीं जी जी रजब भाई, जी जी आ रहा हूँ, मेरी जान आ रहा हूँ इधर आओ। अच्छा जी मेन चीज, ये रिम पहले कितने के थे? रिम पहले 16 इंच वाला लगा हुआ था इसको, ठीक है। और अभी हमने लगाया 18 इंच का लो प्रोफाइल, और ये है ब्लैक क्रोम में। ब्लैक क्रोम में, इसकी वजह से 1-2 दिन एक्स्ट्रा लगे, हमें ये रिम नहीं मिल रहा था। ये मैंने इंटरनेट पे देखा था, बड़ा प्यारा रिम लगा। ठीक है, और टायर भी चेंज करवाए? टायर भी चेंज कराया, वो तो टायर भी चेंज करवाया है, और रिम हमने इसको 18 इंच का नया लगवाया। पीछे साइड स्कर्ट्स डली है इसको साथ। ये देखो जी, ये आगे साइड किट्स ये लगवाई है। अब ये जो कार लवर है ना, जो बॉयज हैं उनको आइडिया होगा, जो मेरी माएँ हैं, मेरी बहनें हैं, उनको तो इतना खास आइडिया नहीं होगा। आगे आ जाओ, चेक कर रिम बहुत प्यारा लग रहा है। अच्छा मैंने लग रहा है गड्डी रिवील नहीं हो रही, पब्लिक रिव्यू हो रहा है। हमने ये स्पॉइलर लगवाया, बैक स्पॉइलर, छोटा सा स्पॉइलर लगाया, बड़ा ज्यादा ओवर लगता है। हाँ ये बैक स्पॉइलर आ गया। उसके अलावा अब ये जाएगा, ताकि ये ना कहे कि जी मैंने बेचने के लिए लिया है, इसको मैं चलाऊंगा। चलो महीना 1.5-2 ही चलाऊंगा, लेकिन चलाऊंगा सही। हाय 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 वाजी वाह, हैदर तो ना कहता हाँ मैं नहीं कर सकता। ये गया। उसके बाद चल यार, वो जो इंटरनेट पे होता है, इंस्टाग्राम पे, हाँ वो तो दस्ती उतारते हैं। आप मुझे लगता है झूठ ही बोलते हो कि मैंने बचपन में बड़ी मेहनतें की हैं। कुछ नहीं किया, वेले बैठे रहे हो सारी। नहीं तो मैं कपड़े थोड़ी तो सॉरी, ये थोड़ी उतारता रहा हूँ। ये देखो जी हाइब्रिड। उसके अलावा हमने बैक पे ये किट लगवाई है, ये वाला थोड़ी होता है ये। ये क्या गरीब किट लगवाई है? और ये अभी गरम गरम है ना, थोड़ी खुश्क होने दो थोड़ा सा। ये तमीर है आपका, आ सकता है। बस पूरी फिक्स नहीं थी। अच्छा स्पीकर लग गए हैं? हाँ स्पीकर लग गए हैं। हाँ इसमें JBL के हमने कंपोनेंट स्पीकर लगाए हैं, और उसके बाद उसके ट्यूटर्स लगे हैं, और एम्पलीफायर लगा है, और कमाल साउंड। शीशे हमारे हो गए टिंटेड, शीशे हमारे टिंटेड हो गए जी। बैक वाले फ्रंट ही हमने करवाए, क्योंकि वो उस पे गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती। ठीक है, गाड़ी हमारी रेडी है, लेके मैं निकलता हूँ। एक बार कपड़ा मरवा दो, बाकी आ जाओ यार, सारे आइयो। मेरा ख्याल शाम तक तस्वीर लेंगे। लो जी बिस्मिल्लाह करो। हाँ बस ठीक है, थैंक यू। ओए गड्डियां करो, आगे करो किया जे जगीर उधर वे ओए जगीर वो देख आगे कर लो यार, क्यों ट्रैफिक ब्लॉक कर रहे हो? मोहम्मद वाले भी बहुत शुक्रिया जी। ओके जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, एलेंट्रा की डिलीवरी हमने ले ली है। एलेंट्रा की डिलीवरी लेने के बावजूद मैं रैप्टर क्यों चला रहा हूँ? एलेंट्रा करोड़ रुपए की गाड़ी है। दूसरी बात ये कि छोटी गाड़ी है, मतलब रात को क्रूज शुरू करने के लिए अपने दोस्तों के साथ जब आप चाहें कि आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, उसका नंबर रिवील हम नहीं करेंगे, ऑब्वियस बात है, उसका नंबर भी लगवाएंगे, तब आप वो गाड़ी निकाल लें। ठीक है, रैप्टर मैं शोरूम पे खड़ा नहीं कर सकता। अली के पास चले 2 दिन में रैप्टर भेज देगा, और रैप्टर जैसी गाड़ी दोबारा नहीं मिलनी। क्रूजर लेवल की गाड़ी है, 3.25 3.5 करोड़, 3.5 मेरा ख्याल। हाँ ठीक है, इसको नहीं मैंने बेचना, अली के हवाले नहीं कर सकता। वैसे भी अभी मैंने वाजिद की ड्यूटी लगाई है। वाजिद से मैंने कहा कि जो एलेंट्रा को बेहतरीन सा डिटेल करे मतलब उसको प्रॉपर साफ करे। ठीक है, वही बात है, उसके वो रिमशिम लगे हैं, लेबर के पास से होके आई, तो गंदी हुई है, साफ करके रात को वो घर पहुंचा देगा। हम अभी जा रहे हैं मूसा की तरफ। क्या करने जा रहे हैं ये आपको पहुंच के बताऊंगा। बड़ा ही खुराफाती फनी सा आइडिया मेरे ज़हन में आया हुआ है। जब तक पहुंच रहा हूँ मूसा की तरफ, लाइक कर दो, प्यारा सा कमेंट कर दो, अगर दोस्तों को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों व्लॉग्स आपको साथ साथ दिखा रहा हूँ, मानो फिर के नहीं है कि नहीं? सब्सक्राइब कर लो, 9 मिलियन करीब है, उसके बाद 10 मिलियन का माइलस्टोन अचीव करना है। और यार शैजी ने बहुत काली लगते दुबई के व्लॉग्स दिखाना। देखो यार, शैजी से मिल लो, वापस आते हो, फिर मैं मिलता हूँ आपको। ओके जी, तो फाइनली साहब का हो गया है काम। बाइक को खूबसूरत है, पर इसने अपना बेड़ा खुद गलत किया हुआ था। हाँ भाई तैयार हो सारे में? एक मिनट ये नजर उतार रहे थे। इसके बाद बाकी का रेसिपी कहानी चाहिए। ठीक है।
ज्यादा आता है फिर डाल देगा। बहुत ही नजर में उतर जाए 1 2 3 4 5 6 7 बस या वो 100 है पागल आपने या चल साइड पे रख लेना पैसे। अच्छा हाँ फिर चलो ऑल गुड 1 2 3 चलो चलो सही है आप लोग आप मैं जितने मर्जी खींचूं खुदा की कसम नहीं उतरेगा नहीं उतरेगा आप नहीं उतरेगा कैश ले तो कोई नहीं माशाल्लाह भाई चोई साहब वेरी ने लुक बहुत अच्छा कारीगर लेके ढूंढा सी नहीं आ रहे यार इस टाइम तो सी लग रहे हैं लो दे नहीं, यार आप बताओ वाकई अच्छा लगा कसम अल्लाह की कसम बहुत प्यारा लग रहा है अब जो गलत कमेंट करेगा ना हाँ। वो वैसे ही उससे तो बुरा लगता होगा माशाल्लाह तू बहुत प्यारा है, माशाल्लाह। बिल्कुल वाइब आ रही शैली से अब आप देखो ना बिल्कुल मैं यंग सा बॉय जो ना वो हो गया हूँ ऐसे ही मैं है। मेरी आप कह रहे हो कि 6-7 साल उम्र जो ना वो वापस आ गई है मैंने वो रिवर्स गियर मार लिया है ऐसे क्या ही है। कहते हो ऐसे ही। सही लग रही है 26 से 90 पे आ गया भाई 19 पे। 19 को से हाँ, नहीं, नहीं। 26 हो गया 26 से 20 पे आ गए हाँ आप लोग भैया रियल वाले जना जरा कमेंट्स करो कि मैं कैसा जो है लग रहा हूँ आप लोगों को अगर तो आप लोगों ने पूरा कमेंट किया तो मैं वाकई आप लोग इस पे जलस जो है ना वो हो नहीं नहीं माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा है माशाल्लाह की बात है अच्छा लग रहा है अच्छा लगा डॉक्टर साहब आप भी इसे देख लो आप भी इस लोग को जो है ना वो रेट करो लेकिन यकीन मानो आपने जो ना बिल्कुल ठीक वो रेट करना है बट ने कमेंट करता है मैं चलता वो सा नहीं वो कराची की है बट ने कमेंट करता है वो तो यार क्योंकि उसको मतलब ऐसे नहीं हंसने का है क्योंकि जो आगे काम आ रहा है वो जरा उस वे से कह रहा ओके, है ओके, मतलब है मतलब नहीं वैसे मतलब कि काम वैसे एक बार आपका काम बहुत अच्छा है और कहीं से नजर नहीं आ रहा कि आपका पैच लगा हुआ है भाई वाकई यार creative सबसे लोग बड़ी हैं बात ना, चिट्टे वाल भी लोग समझे नेचुरल होती है वो नेचुरल लोग ये सारे वो मर्ज हो गए हैं भाई क्रिएटिव लोग ने चॉइस है बात बड़ी जबरदस्त जना की आर्ट जगह पे हमें आप लेके आए हैं वाकई उन्होंने कहा मैं कहता हूँ क्या बहुत क्लब का नाम क्या है वो भी बता क्रिएटिव लुक क्रिएटिव लुक भाई जी ये शादिया में बहुत जबरदस्त है और मैं आप लोगों को भी चेक करूंगा कि अगर तो आप लोग ये वाला काम करवाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे यहाँ पे लाजमी आना है। और इसी के साथ मैं आज का ब्लॉग को यहाँ पे देना करूंगा एंड क्योंकि ज्यादा मुझे भाई वो कोई नजर लग जाएगी बिल्कुल इसलिए आज के ब्लॉग में यही पे देना करता हूँ एंड मेरी तरफ से अब ब्लॉग शिफ्ट हो रहा है टुवर्ड्स लाहौर मिलते हैं आप लोगों को कल एक नए ब्लॉग के साथ तब तक के लिए ख्याल यो खुदा हाफिज़ टाटा बाय पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद चलो जी ओए यस समझ से बाहर है कि दुनिया जा किस तरफ रही है। एक दिन इस लड़के की टिंड होती है, अगले दिन ये 60,000 वाला पैच लगवा के आता है। आज की डेट में टिंड हो गई है, सेम मेरे वालिद साहब वाली टिंड हुई है, सेंटर से सारी टिंड और पीछे बाल, ठीक है। उसके आधे घंटे बाद देखा फिर बाल आ गए, अब वो खींचने से बाल उतर भी नहीं रहे, फिर दोबारा बाल कट गए। समझो बारे विग लगा गए थे, विग नहीं कटिंग करा। यार क्यों फेक रहना है, जो है एक्सेप्ट करो। मेरी यहाँ से टिंड हो रही थी, मैंने एक्सेप्ट की, ठीक है, तेल लगाना स्टार्ट किया, बाल आ गए, कवर हो गई, खत्म हो गई बात, ठीक है। मेरे यहाँ पर बाल चार हुआ था आज से 7-8 साल पहले, मैंने एक्सेप्ट किया। मैं स्मार्ट होना स्टार्ट हो गया था, मैंने एक्सेप्ट किया, जिम स्टार्ट की, ठीक हो गया। फेक कब क्यों करता है? हालांकि डॉगर के भी साइडों से बाल नहीं एक्सेप्टेड है, वो कहता है ठीक है मेरे हैं तो बाल चढ़ रहे, ठीक है। मजे की बात, एक ही वीक की 4 बार कटिंग कराई है। एक हफ्ते के अंदर इसने 4 बार अपनी टिंड की है और 4 बार बाल लगवाए हैं, और कर भी सिर्फ वर्क इस पे रहा है, इस पे वर्क नहीं कर रहा, इस पे वर्क नहीं कर रहा, जुबान थकी है, उस पे वर्क नहीं कर रहा। उस पे क्या वर्क पहले उसको से जिनमें वर्क वो जवाब दे गई है यार। समझ से बाहर है ये क्या चाहता क्या हमसे। अच्छा हमने ना एक ना गेम खेलनी थी, लेकिन मैंने वो ऐसी कुछ चीजें देख ली हैं जो आप लोगों ने भी व्लॉग में देख ली हैं, सेंटर से टिंड, दिल ही खराब हो गया, कुछ करने को दिल नहीं कर रहा। कल खेलेंगे गेम बेहतरीन, कल खेलेंगे यार, बहुत फनी सामान हमने हर चीज रेडी करके रखा हुआ है, कल गेम खेलेंगे। व्लॉग को एंड करते हैं फिलहाल। क्या ही अच्छा लगेगा व्लॉग में, टिंड अच्छी लगेगी या फिर वो जो खोते की दुम वाले बाल लगाए हुए वो अच्छे लगेंगे। देखा था आपने वो चार्ली, देखा था आपने चार्ली, देखा हुआ वो जिस चीज के लिए वो जो शादी की यहाँ से मुंह छोड़ा था बाकी वो भाई नहीं नहीं चार्ला। आप चार्ली को कम से कम पानी के टप में भिगो के रखो 20 दिन, फिर जब निकालोगे वो इस तरह का स्वेल हो जाएगा, फिर वो बनेगा इस तरह का। चार्ली स्मार्ट था, शायद ही समझ रहा है मैं बहुत प्यारा लग रहा हूँ, लेकिन कह रहा है आई एम लुकिंग हैंडसम, कह रहा है आई एम लुकिंग हैंडसम, ऐसे सिखा रहा है। तो इसको मोटरसाइकिल पे लेके निकले, आप ये मोटरसाइकिल चलाना तेज। इसको आने दो, हाँ। मैंने इसको ना हैवी के पीछे बिठाना है, 200 में चलानी है, इसकी भी उड़ जानी है। हाय लगा फिर एंड करते हैं यार व्लॉग को। उम्मीद है आपको व्लॉग
टिंड के अलावा सारा अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करते हैं, कमेंट करके बताएं कैसा लगा, और शाजी की टिंड कैसी लगी, फिर शाजी की विग कैसी लगी, हाँ फाइनल लुक। आपको शाजी कौन सी लुक में अच्छा लग रहा है ये बताइएगा लाजमी। सी यू गाइस टुमारो इन अ न्यू व्लॉग, तब तक अपना ख्याल रखो, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़। और अगर आप लोगों को शादी की टेंट देख के दिल खराब हो तो थोड़ा सा व्लॉग पीछे करके ना गाड़ी गौर से देख लेना। गाड़ी को मत देखिए। बाय बाय, लव यू।